चलिए शुरू करते हैं। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ये क्या हुआ? यही नहीं, अभी और सुनिए। हाय हाय तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। अबे तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा क्या? प्यारी समझ गई। नाइस। It's my talent. आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा मगर क्यों? अरे बस कर भाई। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। मामो तेरा बहन बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।